11 participants are there. So in the last class, I finished your steepest descent method. I think it was done with Divyansh. Yes, sir. So let us start another method for solving unconstant optimization problem. That is called the Newton's method. Newton's method. So these methods, as I told you, I am taking from your second reference book, Aparna Mehra. So next method is Newton's method. Newton's method. So if you remember in your very first semester, you have studied one method. It is also called Newton's Raphson method. If you remember, yaad hai, for finding the root. One method was there. Newton-Raphson method. Newton-Raphson method. In numerical analysis. For finding roots. It was a method for finding roots. So what it was like, suppose if you have some function and you want to find what is the root of the function. Suppose I am taking like this, it is some function. So what was the procedure? If we take a tangent line, suppose at some point I take a tangent line. This is a tangent passing through here. And on the curve, I can take point, suppose xn comma fxn. Okay, this is your curve, y is equal to fx. I want to find what is the root of this equation. This equation may be any polynomial like sin square x plus x square is type ki agar hai. So aapko malum hai ki iska root kahan hoga? Where it is cutting the x-axis. Hai na? It will give you the root. So how we proceed? We proceed through the tangent line. If you see this tangent line is moving like this. But yahan par aake it will be crossing at the same point. So what we do basically? So here your xn. And suppose where this tangent line is cutting, this I can take a new point xn plus 1. So here we can find by taking tangent approximation. The equation of tangent will be what here? If I want to find equation of this tangent line, this is your tangent line. So you know the formula y minus y dash. Kya hota tha? Y minus y dash. Fxn, if I am taking, fxn is your point. So y1 minus y2 jo formula hota tha, kya hota tha? If you remember, it was the formula y2 minus y1 is equal to slope x2 minus x1. So say if you want to find your y, so y will become how much? F dash xn x minus xn plus fxn. It is a equation of this tangent line. ठीक है ये ज्योमेट्री में आपने पढ़ा है. F dash ले सकते हैं हम डेरिवेटिव को. Now, if I want to find on the x-axis, so on the x-axis, you know your y will be 0. So, at x-axis, y will be 0. So, this equation will become 0 is equal to f dash xn. And here, at this point, x kitna ho gaya? Xn plus 1. Minus xn plus fxn. So, this formula nikal ke aata tha xn plus 1 ka. Hai na? कितना हो जाएगा फॉर्मूला एक्स एन माइनस एफ एक्स एन अपॉन एफ डैश एक्स एन. इट वॉज द फॉर्मूला फॉर न्यूटन राफ्सन मेथड. याद है ये फॉर्मूला किसी को? भूल गए सब लोग. इट इज द फॉर्मूला फॉर फाइंडिंग द रूट ऑफ एनी इक्वेशन. बताइए it is called Newton-Raphson method. Kahan hai bhai Divyansh?
यस सर। ये फॉर्मूला जो मैंने अभी ड्राइव किया है, इस फॉर्मूले को याद आ रहा है कुछ? ये पढ़ा था कभी? नहीं, इट इज सर पढ़ा था लेकिन सर ज्यादा याद नहीं है। तरुण शर्मा को याद आया? लेकिन यस सर। हाँ, ये फॉर्मूला होता है, याद नहीं आया तो कोई बात नहीं, आप न्यूमेरिकल एनालिसिस के मेथड्स देखेंगे तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा। न्यूमेरिकल एनालिसिस में आपने डिफरेंट फॉर्मूलाज पढ़े थे फॉर फाइंडिंग द रूट ऑफ इक्वेशन। अगर कोई इक्वेशन है आपकी, इक्वेशन आपकी जरूरी नहीं है नॉर्मल इक्वेशन ही हो, आपकी इक्वेशन कुछ इस टाइप की भी हो सकती है, साइन स्क्वायर एक्स माइनस एक्स क्यूब। अब इसका मुझे रूट निकालना है मान लो, तो हेयर आई कैन नॉट सॉल्व इट बाय टेकिंग सिंपली रूट इक्वेशन, है कि नहीं? बताओ कैसे निकालेंगे? नहीं निकाल सकते साहब कि जीरो एक जीरो रूट इसका हो जाएगा। बाकी अगर हमें रूट निकालना चाहें, व्हाट आर द अदर रूट, तो व्हाट वी डू, वी हैव डिफरेंट मेथड्स। बाइसेक्शन मेथड था, है ना, सेकंड मेथड था, न्यूटन ऑप्शन मेथड था, तो ये फॉर्मूला उसके अंदर आता था। तो इट इज द इटरेशन, इट गिव यू इटरेशन मेथड। तो जैसे आपको अगर फर्स्ट रूट निकालना है, आप एन जीरो पुट करेंगे तो एक्स वन, एक स्टार्टिंग रूट हम लेके चलते थे कि स्टार्टिंग कुछ वैल्यू हमने अप्रॉक्सीमेटली ले ली एंड देन वी स्टार्ट। तो आप देख सकते हैं कि ये आपको क्या निकाल रहा है, इट इज गिविंग यू न्यू पॉइंट एक्स एन प्लस वन। तो एवरी टाइम योर एक्स एन प्लस वन विल बी मूविंग टुवर्ड्स द ओरिजिनल रूट्स। हो रही नहीं हो रही टेंजेंट? टेंजेंट लाइन कहाँ मूव कर रही है देखो इधर, इट इज कॉल्ड न्यूटन रैफसन मेथड, है ना। आई वाज जस्ट रिकॉलिंग बिकॉज द नेक्स्ट फॉर्मूला फॉर फाइंडिंग ऑप्टिमम वैल्यू विल बी सिमिलर लाइक दिस, दैट्स व्हाई आई रिकॉल्ड दिस, है ना। यू कैन रिकॉल इट फ्रॉम द फर्स्ट सेमेस्टर। सो नाउ for unconstant minimization problem, it was your first semester numerical analysis, usme aap ek bar revise kariyega ya google pe dal ke check karna, hai na. So now I want to find formula for using, now I have unconstant minimization problem UMP, hai na. So for unconstant minimization problem we find a point. Suppose I want to find some x bar belongs to Rn such that your del f x bar is equal to zero. ना ये तो होता है, वो x bar जो उस पर del f x bar zero हो, ये stationary points आएंगे। तो हमें क्या करना है, that means we try to find a root of this del fx is equal to zero. ये कह सकता हूँ भाई, हमें जो x bar निकालने होते हैं, these x bar comes from this gradient equation, है ना। तो I can say that means कि I want to find what is the root of this del fx, क्योंकि del fx will be a polynomial, तो I want to find the root of this. तो इसके root के लिए हमारे पास क्या होगा, so the scheme is, स्कीम इज दिस प्रोसीजर विल बी वॉट, तो आई विल फाइंड के प्लस वन रूट, एक्स के प्लस वन विल बी एक्स ऑफ के माइनस एच एफ एक्स के हैसियन, ये आपकी हैसियन मैट्रिक्स है, इसका इनवर्स एंड ग्रेडियंट एफ ऑफ एक्स के, इट इज कॉल्ड द न्यूटन मेथड इटरेशन, वेयर this hf xk, this is the hessian matrix jo humne calculate kari thi lagrange multiplier method mein, second order matrix jo hoti hai aapki, this is the hessian matrix. So this is the formula for, so it is similarly like that finding root of that equation, inverse ka matlab kya hai, ye niche hai, hai na. So it is similarly like your Newton's Raphson method, xn plus 1 is equal to xn minus fxn over f dash xn. Here because you have gradient, and here you want to find the root of the function fx. So formula aapka aaya tha fxn upon f dash xn. But in unconstant minimization problem, I want to find the root of this gradient fx. So formula will be gradient fxk over is gradient ka jo hum derivative lete hain, that is your Hessian, Hessian matrix hogi, hai na. So it is similar of that type. It will give you the formula value, है ना? So here, how we find it? So one remark is there, one important remark. For minimizing
पॉजिटिव डेफिनेट क्वाड्रेटिक फॉर्म है ना, वैसे तो ये फॉर्मूला यू कैन अप्लाई फॉर एनी एनी पॉलीनोमियल, एनी डिग्री पॉलीनोमियल एफ एक्स एक्स क्यूब एक्स फाइव, लेकिन अगर आपके पास कोई पॉजिटिव डेफिनेट क्वाड्रेटिक फॉर्म है, पॉजिटिव डेफिनेट क्वाड्रेटिक फॉर्म ऑफ एन वेरिएबल्स, इट विल टेक ओनली वन आइटरेशन. It will take only one iteration. अगर कोई पॉजिटिव डेफिनेट क्वाड्रेटिक फॉर्म आपके पास है तो सिर्फ फर्स्ट iteration में ही आपका आंसर आ जाएगा इसमें, है ना. इट इज द एडवांटेज ऑफ दिस न्यूटन्स मेथड, मतलब एक ही iteration में आपको एग्जैक्ट पॉइंट मिल जाएगा what is the root, है ना. Why it will happen? Because if you have positive definite quadratic form, so del f x will be what? Del f x will become a linear. Na? Aisa kyun hoga? You can see here because iska reason bhi hai. Hai na? Jaise maine bataya ki basically by this method I want to find the root of del f x is equal to zero. So agar aapki koi quadratic form mein second order ki hai, to jab aap del f x nikalenge, it will become what? It will be a linear. लीनियर सिस्टम. ऑफ इक्वेशंस हियर द ऑर्डर ऑफ कन्वर्जेंस ऑफ दिस मेथड. ऑर्डर ऑफ कन्वर्जेंस ऑफ न्यूटन्स मेथड इज टू. इसका ऑर्डर ऑफ कन्वर्जेंस टू है बट इट विल नॉट हैव द बट इट विल नॉट हैव द प्रॉपर्टी ऑफ ग्लोबल कन्वर्जेंस. मीन्स वी विल बी चेकिंग द कन्वर्जेंस. If it is converging, so it will be converging locally. Means you will find some stationary point. So we will see what is the point at the neighborhood of that point. And what is the nature of that point, minima or maxima. So, so global convergence nahi hai, iska matlab kya hua? Therefore, except therefore accept accept for the case when we are minimizing a positive definite quadratic form we cannot start the method from an arbitrary point. X naught belongs to Rn. Means के if it is a positive quadratic form, तो you can start with any point. किसी भी point से आप start कर दें arbitrary choose करके. Initial point आप कुछ भी ले लें, लेकिन अगर positive quadratic form है तो it will be converging directly towards the and that minimum or maximum point, है ना, minimization point. लेकिन इसके अलावा अगर आप
इफ इट इज नॉट क्वाड्रेटिक फॉर्म देन यू कैन नॉट स्टार्ट विद एनी पॉइंट, है ना, उस केस में, क्योंकि इट डज नॉट हैव अ ग्लोबल कन्वर्जेंस. ग्लोबल कन्वर्जेंस में क्या होता है कि आप किसी पॉइंट से स्टार्ट कर दें इनिशियल में, इट शुड कन्वर्ज टुवर्ड्स द डिजायर्ड पॉइंट, अगर ग्लोबल कन्वर्जेंस होगा. तो पॉजिटिव क्वाड्रेटिक फॉर्म, व्हाट इज दिस पॉजिटिव क्वाड्रेटिक फॉर्म, ये पता है पॉजिटिव डेफिनेट, हाउ टू चेक अ मैट्रिक्स पॉजिटिव डेफिनेट. देखो, इफ आई एम हैविंग क्यू एक्स वन एक्स टू एंड सो ऑन एक्स एन इन एन वेरिएबल, सो यू हैव सम सी वन एक्स वन स्क्वायर सी टू, मतलब अगर मैं सबमिशन के फॉर्म में लिखूं तो सबमिशन आई इज इक्वल टू वन टू एन सी आई एक्स आई स्क्वायर प्लस सबमिशन आई लेस देन जे डी आई जे एक्स आई एक्स जे वेयर दिस सी आई एंड डी आई जे दे आर सम रियल नंबर. दिस इज कॉल्ड अ क्वाड्रेटिक फॉर्म. क्वाड्रेटिक फॉर्म इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट इन सॉल्विंग मिनिमाइजेशन मैक्सिमाइजेशन प्रॉब्लम. तो क्वाड्रेटिक फॉर्म किस टाइप की हुई, देखिए, एक तो इफ यू हैव टू, जैसे सपोज इफ यू हैव फॉर एग्जाम्पल, सपोज आई एम हैविंग क्यू ऑफ एक्स वन एक्स टू, है ना, तो यू विल बी हैविंग वॉट, एक तो सारे स्क्वायर के टर्म्स इसके अंदर इन्वॉल्व होंगे. स्क्वायर वाले टर्म्स मैं ले सकता हूँ, जैसे सपोज आई हैव सम ए एक्स वन स्क्वायर प्लस बी एक्स टू स्क्वायर फॉर एग्जाम्पल, एंड यू विल बी हैविंग प्रोडक्ट फ्रॉम आई लेस देन जे, है ना, डी आई जे आई लेस देन जे मतलब क्या होगा, एक्स वन एक्स टू, तो यू विल बी हैविंग अ टर्म सम सी एक्स वन एक्स टू. ठीक है, ये हो गई, समझ में आई बात. तो इट इज कॉल्ड पॉजिटिव क्वाड्रेटिक फॉर्म. इसमें जरूरी सारे, इसमें कोई जीरो भी हो सकता है ना ये, और इन जनरल यू कैन से सपोज आई हैव टू एक्स वन स्क्वायर माइनस एक्स वन एक्स टू, इट इज ऑल्सो पॉजिटिव क्वाड्रेटिक फॉर्म. इसमें क्यूब का टर्म नहीं आएगा, एक्स वन क्यूब टर्म नहीं होगा. ओके, ये अगर आप थ्री वेरिएबल्स में लेंगे तो क्या हो जाएगा, सम एक्स वन स्क्वायर प्लस टू एक्स टू स्क्वायर प्लस फाइव एक्स थ्री स्क्वायर माइनस सिक्स एक्स वन एक्स टू प्लस फोर एक्स वन एक्स एक्स टू एक्स थ्री, है ना, ये और टर्म हो सकते हैं, नहीं भी अगर होगा तो एक्स वन एक्स थ्री का टर्म और हो सकता है प्लस टेन एक्स वन एक्स थ्री, इस टाइप के टर्म्स दिख रहे हैं. तो द हायर डिग्री इज टू एंड यू हैव द कोएफिशिएंट ऑफ एक्स वन एक्स टू एक्स टू एक्स थ्री एक्स वन एक्स थ्री इन दिस फॉर्म. इज इट क्लियर? इट इज कॉल्ड पॉजिटिव. समझ में आ रही बात ये? तो इट इज कॉल्ड पॉजिटिव क्वाड्रेटिक फॉर्म. इसको अगर आप मैट्रिक्स फॉर्म में लिखेंगे, यू कैन राइट अ मैट्रिक्स फॉर्म आल्सो. इसको अगर हम मैट्रिक्स फॉर्म में लिखें तो अगर आपके पास टू वेरिएबल्स हैं, इट विल बिकम टू बाई टू मैट्रिक्स. इसको अगर मैं मैट्रिक्स फॉर्म में लिखूंगा तो इट विल बिकम अ टू बाई टू. इसकी मैट्रिक्स नोटेशन आई कैन राइट लाइक दिस. तो ये जो एक्स वन स्क्वायर है ये टू, और एक्स टू स्क्वायर का कोएफिशिएंट जीरो है, तो डायगोनल में तो आएंगे वन वन टू टू. आपको अगर याद हो डायगोनल क्या होता है, वन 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 टू टू वन टू टू, ये तो एंट्रीज होती हैं, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम सेकेंड रो. तो ये वन टू जीरो, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, जो कोएफिशिएंट है इसका हाफ हो जाता है. जैसे ये आपके पास वन टू है तो वन टू का कोएफिशिएंट माइनस वन है, तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस हाफ, ये टू वन भी माइनस हाफ. इसको हम इस तरीके से इसकी मैट्रिक्स लिख सकते हैं. ओके, सिमिलरली थ्री वेरिएबल्स की मैट्रिक्स अगर आप लिखेंगे तो ये आपकी बनेगी थ्री बाय थ्री की. वन डायगनल पे क्या जाएगा, वन टू फाइव. अब ये एंट्री क्या है, वन टू, तो वन टू का कोएफिशिएंट कितना, माइनस सिक्स, तो माइनस थ्री, है ना, उसका हाफ लिखते हैं. नेक्स्ट कोएफिशिएंट क्या है, वन थ्री. ये मैट्रिक्स क्या है, वन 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 टू वन थ्री टू वन टू टू टू. मैट्रिक्स की एंट्रीज क्या होती हैं, ए वन वन ए वन टू ए टू ए टू वन ए टू टू, ऐसे तो लिखते हैं आप टू बाई टू का. थ्री बाई थ्री का क्या होता है बताओ, ए वन वन ए वन टू ए वन थ्री ए टू वन ए टू टू ए टू थ्री ए थ्री वन ए थ्री टू ए थ्री थ्री.
सो हियर 1 1 1 2 1 1 2 2 2 3 3 तो आपके कोएफिशिएंट जाएंगे x1 स्क्वायर x2 स्क्वायर x3 स्क्वायर के, बाकी 1 2 का मतलब 1 2 कोएफिशिएंट, तो -6/3 2 3 1 3 मींस 1 3 का कोएफिशिएंट 10/2 इज 5 देन इट इज 2 1 2 1 मींस ये 1 2 ही 2 1 है तो -3 2 3 मींस 2 3 का कोएफिशिएंट 4 का हाफ लिखेंगे यहां पे 2 एंड सिमिलरली 3 1 3 1 आपका 1 3 so it will be 5 and 3 2 will be what 4 का हाफ 2 है ना। तो अगर आप देखें ये आपकी सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, देखो 1 2 5 इज द डायगोनल -3 5 2 है, ये इसकी मैट्रिक्स बनाती है, इसको आप इस फॉर्म में लिख सकते हैं मैट्रिक्स के टर्म में अगर आप सॉल्व करेंगे ये। सो दिस इज कॉल्ड क्वाड्रेटिक फॉर्म, इट इज द डेफिनेशन ऑफ क्वाड्रेटिक फॉर्म, कीप इन माइंड। क्वाड्रेटिक फॉर्म आपकी पॉजिटिव डेफिनेट कब होगी, द क्वाड्रेटिक फॉर्म q ऑफ x1 x2 एंड सो ऑन xn, दिस इज पॉजिटिव डेफिनेट इफ द डायगोनल एंट्रीज डायगोनल एंट्रीज किसकी, जो आपने डायगोनल एंट्रीज बनाई है अभी ये मैट्रिक्स की है ना, इफ द डायगोनल एंट्रीज आर ऑल पॉजिटिव इन एनी डायगोनल रिप्रेजेंटेशन, ऑफ क्यू मींस इस क्यू का आप एक मैट्रिक्स बनाएंगे और उस मैट्रिक्स को आप कन्वर्ट करेंगे डायगोनल रिप्रेजेंटेशन में, यानी कि डायगोनल मैट्रिक्स में बाय टेकिंग सम ऑपरेशन। और जब वो डायगोनल मैट्रिक्स बन जाएगी, डायगोनल मैट्रिक्स क्या होती है, व्हाट इज डायगोनल मैट्रिक्स बताओगे, किसी को मालूम है व्हाट इज डायगोनल मैट्रिक्स? डायगोनल को छोड़ के सभी जीरो होते हैं। हाँ, यस, अ मैट्रिक्स हुज ऑल द एंट्रीज एक्सेप्ट डायगोनल आर जीरो, वो डायगोनल मैट्रिक्स कहलाती है। तो जैसे आपके पास ये मैट्रिक्स आपने बनाई है ना किसी क्वाड्रेटिक फॉर्म की, अब आई वांट टू चेक वेदर इट इज पॉजिटिव डेफिनेट और नॉट, सो व्हाट आई विल डू, आई विल अप्लाई सम एलिमेंट्री ऑपरेशन एंड आई विल कन्वर्ट दिस मैट्रिक्स इनटू डायगोनल मैट्रिक्स, है ना। डायगोनल में आपके पास सब नॉन जीरो एंट्रीज आएंगे, बाकी सब जीरो, वो मैं कन्वर्ट कर सकता हूँ इसको। तो कन्वर्ट करने के बाद अगर सारे डायगोनल एंट्रीज पॉजिटिव आ रही हैं आपकी जो न्यू मैट्रिक्स बनेगी है ना, तो इट विल कॉल्ड पॉजिटिव डेफिनेट मैट्रिक्स या पॉजिटिव डेफिनेट क्वाड्रेटिक फॉर्म, ठीक है। इन पर्टिकुलर इफ यू हैव ओनली टू वेरिएबल्स है ना, एक्स वन एक्स टू मान लो, इट हैज सम ए एक्स वन स्क्वायर प्लस बी एक्स वन एक्स टू प्लस सी एक्स टू स्क्वायर है ना, पर्टिकुलर कह रहा हूँ मैं, इन जनरल तो आपके पास वही तरीका है। अगर इन पर्टिकुलर आपके पास सिर्फ टू वेरिएबल्स में क्वाड्रेटिक फॉर्म है तो दिस इज पॉजिटिव डेफिनेट इफ एंड ओनली इफ योर कोएफिशिएंट ऑफ एक्स वन स्क्वायर इज स्ट्रिक्टली पॉजिटिव ए ग्रेटर देन जीरो एंड दिस बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी जो डिस्क्रिमिनेंट है ये लेस देन जीरो। अगर टू वेरिएबल्स में तो बस आप इतना चेक कर लें कि कोएफिशिएंट ऑफ ए शुड बी पॉजिटिव और डिस्क्रिमिनेंट शुड बी नेगेटिव, अगर ऐसा है तो वो आपकी मैट्रिक्स डेफिनेटली पॉजिटिव क्वाड्रेटिक होगी, मींस आप जब उसे डायगोनल रिप्रेजेंटेशन में चेंज करेंगे तो योर डायगोनल एंट्रीज विल बी कमिंग पॉजिटिव, ठीक है। चलो, अटेंडेंस अभी से आनी शुरू हो गई भाई, क्या बात, अभी तो क्लास चल रही है। कितने पार्टिसिपेंट्स हैं? 13 है। सो इन दिस वे आई कैन चेक द क्वाड्रेटिक फॉर्म। तो क्वाड्रेटिक फॉर्म के लिए ये न्यूटन्स मेथड आपका कंपैरेटिवली इजी है, हम एक ही इटरेशन में इसके रूट निकाल सकते हैं, ठीक है। सो लेट अस टेक वन प्रॉब्लम, एक प्रॉब्लम लेता हूँ मैं आपको, ये एक्सप्लेन करता हूँ। सिलेबस से मैंने आपकी क्वाड्रेटिक फॉर्म्स ही रखी हैं ताकि आप इजीली कर लें।
अगर आप करना चाहें तो हायर ऑर्डर की डिग्री की ले सकते हैं, लेकिन सिलेबस में मैंने यही रखी दो तीन प्रॉब्लम सिर्फ, है ना, टू अंडरस्टैंड द मेथड। तो वन प्रॉब्लम है, यूज न्यूटन्स मेथड टू सॉल्व वन प्रॉब्लम इज देयर, मिनिमाइज f of x1 x2 is equal to 8 of x1 square minus 4 x1 x2 plus 5 x2 square, okay? इसको हमें मिनिमाइज करना, तो इट इज अनकॉन्स्टेंट, कोई कॉन्स्टेंट नहीं गिवन है, बस एक फंक्शन गिवन है आपको, है ना। इस फंक्शन को हमें न्यूटन्स मेथड से सॉल्व करना है, मीन्स आई वॉन्ट टू फाइंड वॉट इज द पॉइंट ऑफ मिनिमम, उससे वैल्यू निकाल सकते हैं, है ना। इज इट क्लियर? तो आई वॉन्ट टू फाइंड न्यूटन्स मेथड। वैसे तो अगर आप इसका ग्राफ प्लॉट करें, ग्राफ प्लॉट करना है आसान है, क्वाड्रेटिक फॉर्म का आप ग्राफ प्लॉट कर सकते हैं थ्रू मैटलैब, यू कैन प्लॉट द ग्राफ। तो ग्राफ अगर आपका कॉन्वेक्स टाइप का आएगा तो आप पॉइंट निकाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पर अगर मैं न्यूटन्स मेथड अप्लाई करना चाह रहा हूँ तो फर्स्ट थिंग आई विल चेक व्हाट वेदर इट इज क्वाड्रेटिक फॉर्म और नॉट। अगर इट इज पॉजिटिव, सॉरी इट इज पॉजिटिव डेफिनेट फॉर्म और नॉट। So here, if you compare with, जैसे मैंने लास्ट केस दिखा था कि अगर आपके पास सिर्फ टू वेरिएबल्स में है तो हम सिर्फ ये दो चीजें चेक कर सकते हैं। Here, compare with ए एक्स वन स्क्वायर प्लस बी एक्स वन एक्स टू प्लस सी एक्स टू स्क्वायर, वी हैव ए इज इक्वल टू एट विच इज पॉजिटिव एंड बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी, it is how much 16 minus 4 into 8 into c is how much 5, so it will be coming negative of course kyunki 16 hai, ye aapka bada number hai. So this implies that your f of x1 x2, this is a positive definite, positive definite. Is it clear? क्यों भाई तरुण? यस सर। मारूफ आलम, मारूफ, मारूफ एब्सेंट है आज। अल्ताफ हुसैन, दिव्यांशु गुप्ता, यस सर। कौन बोला ये, मारूफ आलम बोले दिव्यांशु बोले? दिव्यांशु सर जी। दिव्यांशु बताइए, ये क्वाड्रेटिक फॉर्म जो बताया मैंने, समझ में आई बात? ये सर क्लियर है सर। राजा कहाँ है, मोहम्मद राजा? मोहम्मद राजा सबसे पहला ज्वाइन यही हुए थे। अस्सलाम। कहाँ भी राजा, कहाँ चले गए थे सर? यही थे सर। अच्छा, लग तो नहीं था। क्या पढ़ाया? नहीं सर, यही थे। जी सर। कैसे चेक करेंगे टू बाई टू ऑर्डर की मैट्रिक्स को? अगर सेकंड ऑर्डर की कोई आपके पास पॉलिनोमियल है, हाउ टू चेक इट इज पॉजिटिव डेफिनेट सर? उसका डायगोनल एंट्रीज से चेक कर सकते सर। डायगोनल एंट्रीज डायरेक्ट मैट्रिक्स की या डायगोनल एंट्रीज डायगोनल में चेंज करेंगे पहले मैट्रिक्स को? और भी कोई तरीका है चेक करने का उसके अलावा? थे ही नहीं आप यहाँ पे, या ऑनलाइन क्लास करने में ये प्रॉब्लम हो रही है, समझ में नहीं आ रही बात ये। और क्लास रेगुलर हुई होती तो यहाँ बैठे होते, तैयार हो गए सुबह से उठ के, अब तो घर पे बैठे हुए कर रहा हूँ, कैसे चलेगा ऐसे बताओ? अगर पॉजिटिव क्वाड्रेटिक फॉर्म है, आई विल चेक बाय दिस, आई विल टेक ए इज पॉजिटिव एंड बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी इज नेगेटिव, देन इट विल बी अ पॉजिटिव क्वाड्रेटिक, इट इज विल बी अ पॉजिटिव डेफिनेट, ओके। और जो सेकंड आपका डायगोनल मेथड बता रहे हैं उसके लिए मैंने क्या बताया, आई विल राइट द मैट्रिक्स,
ना, या तो ऐसे या हम ऐसे चेक कर सकते हैं, आई विल फाइंड अ मैट्रिक्स। तो मैंने मैट्रिक्स बताया आपको, इसकी मैट्रिक्स क्या होगी, 2x2 की, बताओ बताइए कोई, दिव्यांशु आप बताओ, व्हाट इज द मैट्रिक्स ऑफ दिस सर? डायगोनल में 8 और 5। उसके बाद सर -2 -2 सर, बाकी दो एलिमेंट। ये सिमेट्रिक मैट्रिक्स होती है हमेशा, 8 5 माइनस, इसको आई विल रिप्रेजेंट, सो आई विल चेंज इट इनटू डायगोनल फॉर्म। तो डायगोनल के लिए क्या होना चाहिए, बाकी सब जीरो। तो पहले यहाँ जीरो बनाते हैं, तो पहले यहाँ जीरो बनाया मैंने, तो व्हाट आई एम डूइंग, आई एम टेकिंग R2 में हमने करा R3 + 1/4 R1। ठीक है, पहले यहाँ जीरो बनाते हैं, तो R2 में चेंज होगा, R1 विल बी एज इट इज, R2 है ये, R2 + 1/4 R1, सो इट विल बिकम जीरो, है ना, एंड इट विल बिकम 9/2। अब यहाँ जीरो आ गया, नाउ आई विल मेक जीरो हेयर, सो दिस आई कैन राइट R1 में, क्या करें अब, R1 + 4/9 R2, है ना, 4/9 R2 कर दें इसमें, तो 9 से 9 कैंसिल 2 आ जाएगा, सो इट विल बिकम 8 0 0 9/2, बन गया जीरो। अब ये नाउ यू कैन सी, नाउ इट इज अ डायगोनल रिप्रेजेंटेशन एंड ऑल द डायगोनल एंट्रीज आर पॉजिटिव, सो इट इज अ, है ना, यू कैन राइट ऑल द डायगोनल एंट्रीज आर पॉजिटिव हियर। तो ये यहाँ से चेक हो गया था, वैसे तो मैंने क्रॉस चेक करा, अगर आप इस फॉर्म में करना चाहिए तो यहाँ से चेक हो गया ऑलरेडी कि इट इज पॉजिटिव डेफिनेट, बट इफ यू वांट टू चेक थ्रू मैट्रिक्स फॉर्मूला तो आप इसको डायगोनल में रिप्रेजेंट में चेंज करके ऐसे चेक कर सकते हैं, तो इट इज पॉजिटिव डेफिनेट, है ना, बोथ द वे यू कैन अप्लाई फॉर ओनली दिस सेकेंड इफ एन इज इक्वल टू टू, इफ यू हैव टू वेरिएबल्स। सो नाउ इफ इट इज, नाउ यू विल सी कि अगर ये पॉजिटिव डेफिनेट क्वाड्रेटिक फॉर्म है तो मेथड कहता है कि इन द वन फर्स्ट इटरेशन यू विल बी गेटिंग द आंसर, है ना, ये हमने लिखा था कि बिकॉज विल बी लीनियर द ऑर्डर ऑफ कन्वर्जेंस इज दिस एंड इट विल टेक ओनली वन इटरेशन, यहाँ लिखा था मैंने, इट विल टेक ओनली वन इटरेशन, देखो तो ये पॉजिटिव डेफिनेट है, तो हेयर वन इटरेशन। अब यहाँ पर यू वॉन्ट टू फाइंड द मिनिमम वैल्यू ऑफ दिस, तो मुझे स्टार्टिंग वैल्यू चाहिए, स्टार्टिंग वैल्यू आप अपने आप कुछ भी चूज कर सकते हैं, क्योंकि इट विल हैव ग्लोबल ऑप्टिमाइजेशन फॉर सेकेंड डिग्री पॉजिटिव डेफिनेट फॉर्म। तो यहाँ पर इनिशियल वैल्यू, यू कैन स्टार्ट एनी वैल्यू, हमेशा आपका फर्स्ट इटरेशन में आंसर आ जाएगा। तो सपोज आई एम टेकिंग स्टार्टिंग विद एनी आर्बिट्रेरी पॉइंट किसी भी पॉइंट से स्टार्ट कर, एक्स जीरो फर्स्ट, है ना, सपोज आई एम टेकिंग 5,2, कुछ भी ले सकते हो आप, 5,2 ले लिया हमने, तो आई विल हैव टू फाइंड द डेल एफ एक्स, व्हाट इज डेल एफ एक्स, तो डेल एफ एक्स क्या होगा इसका, है ना, देखो हमें फॉर्मूले में रखना है यहाँ पर, इट वॉज द फॉर्मूला, इट इज द फॉर्मूला, तो आई वॉन्ट डेल एफ एक्स जीरो, है ना, जब के जीरो रखूंगा तो एक्स वन निकल के आएगा, तो आई वॉन्ट ग्रेडियंट, तो व्हाट इज द ग्रेडियंट, तो ग्रेडियंट को हम इस मैट्रिक्स फॉर्म में लिख सकते हैं क्योंकि आई जे आता है, तो ग्रेडियंट क्या होता है आपका, डेल एफ ओवर डेल एक्स वन आई प्लस डेल एफ ओवर डेल एक्स टू जे, तो पहला कितना जाएगा 4 8 to the 16 एक्स वन माइनस 4 x2, 16 एक्स वन माइनस 4 x2 एंड माइनस डेल एफ ओवर डेल एक्स टू विल बी हाउ मच, माइनस 4 x2 + 10 x2, तो माइनस 4 x1 + 10 x2, है ना, ये आपका ग्रेडियंट, हमने मैट्रिक्स फॉर्म में लिख लिया इसको, जो आपका आई जे का फॉर्म होता था, क्योंकि इस बुक में इन्होंने ऐसी नोटेशन यूज करी है, आप इसे चाहे तो वो भी लिख सकते हैं, सेम ही बात, सेम थिंग है ये, 16 x1 - 4 x2 i, ये यही चीज है, ठीक है, इसको आप इस फॉर्म में ऐसे लिख सकते हैं कॉलम मैट्रिक्स बना के। नाउ आई वॉन्ट टू फाइंड वॉट इज द ग्रेडियंट एट द पॉइंट इनिशियल पॉइंट एक्स जीरो, तो पुट द वैल्यू ऑफ 5,2, सो इट विल बी कमिंग 72,0, है ना, पुट कर दिया 5,2 इनिशियल पॉइंट हमने, ये आर्बिट्री पॉइंट मैंने चूज किया, यू कैन चूज एनी स्टार्टिंग पॉइंट
when your matrix is 2 by 2 positive definite, tab. Now I will find the Hessian of this. Hessian क्या होता है बताइए? Del 2f over del x1 square. Del x2 square. है ना? Hessian हमने निकाला ये 2 by 2 का आएगा. Del x1 ये भी same होगा del x1 del x2 और ये हो जाएगा del 2f over del x2 square. It is called the Hessian matrix. इसकी वैल्यू आप एट अ पॉइंट निकालेंगे, एट अ पॉइंट 5, 2 निकाल सकते हैं इसकी वैल्यू. तो जब आप डेल टू डबल करेंगे तो देखिए आपको दिख रहा है, जब आप डबल करेंगे डायरेक्ट तो इसको हमने डबल किया तो ये हो जाएगा 16. इट विल बिकम हाउ मच? डेल टू एफ ओवर डेल एक्स वन डेल एक्स टू, डेल टू एफ ओवर 16, फिर दोबारा करा विद रिस्पेक्ट टू माइनस 4. तो इट विल बी माइनस 4. तो माइनस 4, इट इज ऑल्सो माइनस 4 एंड इट इज 10, है ना? तो एट द पॉइंट ये सेम ही है क्योंकि कॉन्स्टेंट्स आ रहे हैं, तो एट द पॉइंट ये सेम ही आ रहा है, कॉन्स्टेंट्स आ रहा है. अगर कुछ वैल्यू आती है हम पॉइंट रखते हैं तो कुछ हो जाता. नाउ आई वांट इट्स इनवर्स. सो ये आपका एक्स नॉट एक्चुअली पॉइंट पे था. सो एच एफ एक्स नॉट इनवर्स, क्योंकि हमें फॉर्मूले में इनवर्स रखना है. तो इनवर्स क्या होता है 2 by 2 मैट्रिक्स का? चेंज द डायगोनल एंट्रीज. डायरेक्ट लिख सकते हो आप, है ना? डायगोनल एंट्रीज चेंज हो जाती है एंड ऑफ डायगोनल एंट्रीज का माइनस साइन चेंज हो जाता है 4 एंड डिवाइडेड बाय द डिटरमिनेंट 160 एंड माइनस 4 × 16 कितना जाएगा 144 है ना? ये इनवर्स आपका डायरेक्ट लिख सकते हो आप 2 by 2 मैट्रिक्स का. पता है मेथड? यस. सो नाउ आई कैन फाइंड, सो हेंस एक्स वन इज इक्वल टू, फॉर्मूला क्या हो जाएगा? एक्स जीरो माइनस एच एफ एक्स जीरो इनवर्स एंड डेल एफ एट द पॉइंट एक्स जीरो. इसकी वैल्यू उठा के रख दीजिए आप, तो 5, 2 माइनस 1/144. क्लास एंड हो जाएगी भाई, तो फिर कल कंटिन्यू करूंगा मैं इसको, कल मतलब जब नेक्स्ट हो गया 72 0. इसे सॉल्व कर लो, सिंपल मैट्रिक्स फॉर्म में इसका वैल्यू 0 0 आ जाएगी. सो इट मीन्स वॉट? So x1 bar is equal to 0, x2 bar is equal to 0 is the minimum point, is the point of minimum. तो यहाँ पर अगर आप किसी और वैल्यू से स्टार्ट करते, 5, 2 की जगह आप कुछ भी वैल्यू लेके चलते, यही वैल्यू निकल के आती है हमेशा 0 0, क्योंकि फॉर दिस इट हैज ग्लोबल मिनिमम, ग्लोबल ऑप्टिमाइजेशन. ओके, तो आपके फर्स्ट इटरेशन में ही वैल्यू निकल कर आ जाएगी.